अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वस्ती टीवी में विलेज लाइव व्लॉग की तरफ से आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में हम आपको दिखाते हैं कि एक छोटा सा बच्चा गन्ना जिसे हम शुगर केन कहते हैं उसके साथ उसको छीलने की तगोदाव कर रहा है। देखते हैं कि वो अपनी इस काविश में कामयाब होता है या नहीं होता। हमारे साथ रहिएगा। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। क्या खा रहे हो आप?